पास फ्रेंच बुलडॉग फीमेल है जिसकी एज है 50 डेज़। तो उसे कोल्ड हुआ है 2 दिन से। तो अभी मैंने सजेशन लिया जिससे मैं डॉग लेके आया था। उन्होंने मुझे सजेस्ट करा एडवेंट, मैं आपको दिखा देता हूँ। एडवेंट सिप्ला कंपनी के बच्चों के लिए और ड्रॉप्स हैं ये। उसको सजेशन है 1 से 1.5 ml। ठीक है, इसके बाद देखते हैं इसका प्राइस मैं आपको दिखा देता हूँ। 96 रुपीज़ बताया उन्होंने मुझे, 90 की दी और इसकी एक्सपायरी डेट भी ठीक है। और देखते हैं विद इन 2-3 डेज़ डॉग में क्या चेंजेस आ रहे हैं, कोल्ड उसका सही होता है या नहीं। इसके बाद मैं आपको इसका रिव्यू दूंगा। ओके, थैंक यू गाइस।